कैसे हैं आप लोग? Keep it real. कुछ टिकटॉक की बेटियां जिन्हें जबरदस्ती पंगे लेने की चुल मच रही है। अब देखो मुझे कोई शौक नहीं है इनमें बार बार माथा फोड़ने का, लेकिन जब खुद ही कोई झुक के खड़ा हो तो मैं इतना शरीफ नहीं हूँ कि कुछ ना करूँ। तो कैसे हैं आप लोग? ऊपर से लेके नीचे तक भोसड़ी के बंडलों में बिकते हो तुम। तुम्हारी एक अकेले की कोई कीमत नहीं है। पता नहीं कौन से हुए में बैठे हैं, तभी यूनिटी दिखाने की ना जबरदस्ती जरूरत पड़ती है। साले मिठाई की दुकान पे लेके जाऊंगा 200 में बिक जाएगा।